नहीं, आज रात के लिए मैंने कुछ और ही सोचा है। आप लोग ऐसे मत देखिए, मुझे शर्म आ रही है। जब तक मैं खाना बनाऊं तब तक आप कुछ और कर लीजिए ना। मैं नहीं चाहता कि इन लोगों को मेरी ऑनलाइन शॉपिंग वाला सामान दिखे। पहले बेकन को तलना है, फिर उसमें पत्ता गोभी और गाजर डाल के आलू के साथ पकाना है। ओ तेरी, मैं सॉसेज तो भूल ही गया। फोटो फ्यूज तैयार है। अभी बहुत गर्म है, जरा ध्यान से। हाँ हाँ जरूर। वाह, आज खाने में सूप है। फोटो फ्यू, ये कोई ऐसा वैसा नहीं, सॉसेज और सब्जियों वाला सूप है। खाने के लिए शुक्रिया।